इस तरीके के वीडियो एडिटिंग करने के लिए सबसे पहले आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन से वीएन एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपको एक रील्स का लिंक मिलेगा, उस रील्स पर जाके आपको उस रील्स को डाउनलोड कर लेना है। अब डाउनलोड करने के बाद वीएन एप्लीकेशन को ओपन करना है। जस्ट ओपन करने के बाद प्लस के आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको इस साइड में फ़ोटो का सेक्शन दिख रहा होगा, तो आपको यहाँ पे आकर यहाँ से 6 फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना है। जस्ट आप लोग देख सकते हो कि 1 2 हम यहाँ से 6 फ़ोटो सेलेक्ट कर लेते हैं। 6 फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद नीचे एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सो जैसे हम लोग इस पर क्लिक करते हैं हमारे सामने एक न्यू इंटरफेस खुल के आ जाता है। अब सबसे लास्ट में आपको यहाँ पे एक इनपुट टाइटल करके ऑप्शन दिखता है, आपको इस पर क्लिक करके इसको डिलीट कर देना है। ये मेरा एक्स्ट्रा पार्ट था इसलिए हमने इसको डिलीट कर दिया। उसके बाद आपको ऊपर ओरिजिनल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको 9:16 का रेशियो सेलेक्ट कर लेना है और साइड में क्लिक कर देना है। अब हमको इसमें म्यूजिक ऐड करना होगा, तो म्यूजिक ऐड करने के लिए आपको म्यूजिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, फिर म्यूजिक पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे प्लस के आइकन पे आके एक्सट्रैक्ट फ्रॉम वीडियो पे आके आपने जो रील्स डाउनलोड किया उस रील्स को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद ओके कर देना है। जैसे आप लोग इतना कर लोगे आपके सामने ये वाला सॉन्ग देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आप लोग चूज वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप लोग म्यूजिक बीट पे क्लिक कर दोगे। म्यूजिक बीट पे क्लिक करने के बाद मैं आपको यहाँ पे बारी बारी से बताऊंगा कि आपको म्यूजिक बीट कितने सेकंड पे ऐड करना है। तो आपको यहाँ पे सबसे फर्स्ट बीट जो है वो 0.30 पे ऐड कर लेना है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद अब आपको सेकेंड बीट जो है वो 1.90 पे ऐड कर लेना है। उसके बाद थर्ड बीट है हमारा 3.30 पे, तो आप लोग को यहाँ पे ऐड करना है। उसके बाद हमारा फोर्थ बीट है यहाँ पे 4.90 पे, तो आपको फोर्थ बीट 4.90 पे ऐड करना है। इसके बाद हमारा फिफ्थ बीट है जो आपको 6.35 पे ऐड कर लेना है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे झंडे पे क्लिक करके यहाँ पे म्यूजिक बीट ऐड करना है। उसके बाद टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से टिक कर देना है। अब आप लोग देख सकते हो कि हमारे म्यूजिक के अंदर बीट ऐड हो चुका है। सो अब हम लोग बीट के अनुसार अपने फ़ोटो को क्रॉप कर लेंगे। तो हम लोग फर्स्ट बीट पे आ जाएंगे और यहाँ से इस फ़ोटो को उतना ही में क्रॉप कर लेंगे। जस्ट आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा फर्स्ट फ़ोटो क्रॉप हो चुका है। उसके बाद हम लोग सेकंड फ़ोटो को अपना क्रॉप कर लेते हैं। तो सेकंड बीट पे आने के बाद हम लोग इसको यहाँ से क्रॉप कर लिए। उसके बाद ऐसे ही थर्ड बीट पे आ जाना है हमको। थर्ड बीट पे आने के बाद हम लोग इसको क्रॉप कर लेंगे। उसके बाद फोर्थ बीट पे आना है। फोर्थ बीट पे आपको आने के बाद फोर्थ फ़ोटो को भी यहाँ से क्रॉप कर लेना है। उसके बाद फिफ्थ बीट पे आना है और इस फ़ोटो को भी यहाँ से क्रॉप कर लेना है। क्रॉप करने के बाद हमारा म्यूजिक का लेंथ यहीं तक है, तो अपने लास्ट वाले फ़ोटो का भी यहाँ पे लेंथ कम कर देंगे और क्रॉप भी कर देंगे। अब हमारा वीडियो अच्छे तरीके से एडिट हो चुका है, बस इसमें अब हमको इफ़ेक्ट ऐड करना है। सो इफ़ेक्ट ऐड करने के लिए आपको यहाँ पे एफेक्ट्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक वाइट का ऑप्शन दिख रहा है, आपको ये वाला सेलेक्ट कर लेना है एंड आपको इसको स्टार्टिंग में रखना है और ये जितना छोटा हो जाए आप लोग को उतना छोटा करके यहाँ पे अप्लाई टू ऑल वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे ये सारे फ़ोटो में अप्लाई हो जाएगा, बट हमको फर्स्ट फ़ोटो में ये चीज़ अप्लाई नहीं करना है। इसके लिए हमको फर्स्ट फ़ोटो पे आना है, उसके बाद इफेक्ट्स पे क्लिक करना है, नन पे क्लिक करके यहाँ पे टिक कर देना है। अब हमारा वीडियो अच्छे तरीके से एडिट हो चुका है, जो कि आप लोग यहाँ पे बिल्कुल देख सकते हो कि कितने अच्छे तरीके से हमारा वीडियो यहाँ पे एडिट हो चुका है। अगर इसमें साउंड होता तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ जाता देखने में। अब इसको गैलरी में लेके जाने के लिए आपको ऊपर एक्सपर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सो जैसे आप लोग एक्सपर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो, अगर ये 100% हो जाता है तो आपके गैलरी में ये सेव हो जाएगा। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे इंटरेस्टिंग वीडियो प्रोवाइड कराई जाती है।